अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें अपनी बेजबहा नेमतें नसीब फरमाए। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। आज मलाई बोटी की रेसिपी को हस्बे मामूल सादा और आसान तरीके के साथ शेयर करने हाजिर हूँ आपके सामने। आज की रेसिपी में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल हो रहे हैं। इसमें चिकन बोनलेस है, 1 किलो इस्तेमाल कर रहे हैं हम। इसमें स्क्वायर पीसेस में कटवा लीजिएगा। आप चाहें तो सेम रेसिपी को बीफ अंडरकट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन डलेगा, काली मिर्चें डलेंगी 1 टेबल स्पून, पिसी हुई काली मिर्चें थोड़ी बारीक पिसवा लीजिएगा या पीस लीजिएगा। और इसमें डलेगा नमक 1 टीस्पून, कच्चा पपीता इसमें 1 टीस्पून इस्तेमाल होगा। अगर हम अंडरकट लेंगे बीफ का तो फिर 1 टेबल स्पून इस्तेमाल कर लीजिएगा, वो थोड़ा देर में गलता है। दही के 4 टेबल स्पून इस्तेमाल होंगे। और इसके साथ ही हरी मिर्चें हैं, ये 4 से 5 छोटी हरी मिर्चें हैं, ज़्यादा तेज़ होती हैं इसलिए कम ली हैं। मोटी मोटी दरदरी इसको जो है वो पीस लीजिएगा, बहुत बारीक मत कीजिएगा। इसके साथ मलाई इसमें यूज़ कर रही हूँ मैं, दूध की मलाई है ये ताज़ी। मैं इसमें ये यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो टेट्रा पैक की क्रीम ले सकते हैं। ये तकरीबन 4 to 6 टेबल स्पून यूज़ होगी। अब इसको हम सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और इसको मिक्स करके मैं इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए रख दूँगी मैरिनेट होने के लिए। एक पॉट में 1/4 कप ऑयल ले लेते हैं। इसको गरम करके देख लें, ज़रा सा हल्का सा ये गरम हो जाए तो फिर अब इसके अंदर हम चिकन को ऐड कर लेते हैं जो हमने मैरिनेट की हुई है 1 घंटे से। ये अच्छी तरह मैरिनेट हो चुकी है। इसको इसमें शामिल करके अब देखें, एहतियात कीजिएगा कि छींटे वगैरह ना हों। तो इसके साथ ही हम इसको शामिल कर लेते हैं। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे इसमें, क्योंकि हमने दही भी डाला हुआ है और दूध की मलाई भी शामिल की है, तो उसके अंदर दही भी अपना पानी छोड़ेगा अभी, और मलाई के साथ साथ थोड़ा सा दूध भी उसमें ऑब्वियसली ऐड होता है। उसको छाना नहीं था मैंने बिल्कुल भी। जो ऊपर ऊपर से मलाई लेनी होती है वो ली थी। उसमें थोड़ा सा दूध की क्वांटिटी ज़रूर होती है मलाई में। तो ये सब मिलके इसका खुद एक अच्छा सा, देखिए, पानी इसका 2 मिनट के बाद जो है वो चिकन ने छोड़ दिया है। देखिएगा कि आँच हमें धीमी ही रखनी है क्योंकि इसमें पानी की मिक़दार थोड़ी कम है। अब इसको मैं 20 मिनट तकरीबन इसको ढक के रख दे रही हूँ। देखिए ये 2 मिनट के बाद इसको खोल के मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए। और अब ये इसको तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं और ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है चिकन। इसको मिक्स करके देख लीजिए। देखिए ये बिल्कुल साबित बोटियाँ हैं। इसको मैं अगर पानी डाल देती तो ये घुस जाता, बिल्कुल सारी बोटियाँ आपस में मिक्स हो जाती और टूट जाती। इसी वजह से मैंने इसमें पानी नहीं ऐड किया था, ताकि ये साबित बोटियाँ हमें मिलें। इसको ज़रा सा मैंने भून भी लिया है ताकि इसमें ज़रा थोड़ा बहुत अगर पानी मौजूद हो तो वो भी खुश्क हो जाए। देखिए ऑयल नज़र आ रहा है आपको, ये बहुत अच्छी तरह भुन चुकी है, बोटियाँ भी साबित हैं। अब इसको हम कोयले का धुआं दे लेते हैं। कोयले के धुआं देने के लिए याद रखिए कि कोयला हमेशा इतना जला लीजिए अच्छी तरह कि बिल्कुल सुर्ख हो जाए, रेड हो जाए। ये वाइट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वरना ये सेहत के लिए इसका धुआं नुकसानदेह होता है। इसको ढक दिया है मैंने। इसको तकरीबन 5 मिनट तक के मैं ढके रहने दूँगी और फिर इसके बाद मैं इसको डिश आउट कर लेती हूँ। इंशाल्लाह आज की डिश आपको बहुत पसंद आएगी। ज़रूर बनाइए और मसनून तरीके के साथ नोश फरमाइए। सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट्स करना ना भूलिए। अल्लाह हाफ़िज़।